हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखिए नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे वन प्लस नॉर्ड CE2 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड ऑफ। तो गाइस अगर आप अपने फोन में कीबोर्ड के साउंड को बंद करना चाहते, ऑफ करना चाहते तो आप कैसे करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आपके करेगा डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड नीचे जाइएगा सिस्टम सेटिंग्स में। तो यहाँ पे आपको देखिए कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड पे क्लिक कर दीजिएगा एंड जीबोर्ड पे क्लिक कर दीजिएगा। तो आपको नीचे में प्रेफरेंसेस वाला ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा एंड यहाँ पे आपको नीचे में साउंड ऑन की प्रेस ऑप्शन दिया जाता है। तो अगर आपके फ़ोन में यह ऑप्शन ऑन होगा तो आप इसे ऑफ कर दीजिएगा, बंद कर दीजिएगा। तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड का साउंड बंद हो जाएगा। तो गाइस ये बता चुका हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।